न्यूज़ एजेंसी पीटीआई की एक खबर के मुताबिक छब्बीस ग्यारह मुंबई हमलों के मास्टर हाफिज सईद को पाकिस्तान की एक अदालत ने दहशतगर्दी के दो मुकदमात में दस साल की सजा सुनाई है यह पहला मौका नहीं था जब दहशत गर्दा गिरोह लश्कर तैयबा की एक महाज तंजीम जमात जमातुल दावा के सरबरा हाफिज सईद को पाकिस्तानी अदालत ने दहशत गर्दी एक मुकदमे में सजा सुनाई थी फरवरी में हाफिज सईद और उनके कुछ साथियों को दहशत गर्दी से मुताल माली आनत के मुकदमे में मुजरिम करार दिया गया था और उन्हें ग्यारह साल की सजा सुनाई गई थी हाफिज सईद और उसके दो साथियों जफर इकबाल और यह मुजाहिद इन सभी को साढ़े दस साल कैद की सजा सुनाई गई है जबकि उसके बहनोई अब्दुलरहमान मक्की को छह माह कैद की सजा सुनाई गई है हाफिज सईद दो हजार आठ में मुंबई में हमले की मनसूबा करने के लिए भारत में मतलूब है जिसमें दस दहशत गर्दों ने एक सौ छियासठ अफराद को हलाक किया था और सैकड़ों को जख्मी कर दिया था उसे अकवा मतहद और अमरीकी दोनों ने आलमी दहशत गर्द नामजद कर दिया है और उस पर दस मिलियन डॉलर का इनाम भी है